Hello everyone, hope you all are fine at your homes, and today we are going to do the book exercises of the chapter number 4 that we have read earlier. So chapter 4 reading is done, explanation is done, hope it is clear to you. So now we'll come to the exercises, and look here. The first one is the fill in the blanks, and the first fill up, birds do not have dash to eat food. सो यू माइट रिमेंबर हमने बिगनिंग ऑफ द चैप्टर में पढ़ा था कि जैसे हमारे पास में फूड को च्यू करने के लिए टीथ होते हैं, बर्ड्स डू नॉट हैव टीथ, दे हैव बीक. सो द आंसर इज birds do not have teeth, they do not have teeth to eat food. Number 2, second, sunbird dash nectar from flower. sunbird क्या करती है, फ्लावर से नेक्टर को सक करती है, जैसे हम कोल्ड ड्रिंक को सक करते हैं थ्रू अ स्ट्रॉ. ओके, तो उसकी बीक कैसी होती है, लॉन्ग होती है, स्लेंडर होती है. सो इट सक्स. नंबर 3, अ डक हैज़ अ डैश एंड ब्रॉड बीक. डक की बीक कैसी होती है, डक की बीक होती है ब्रॉड, बड़ी होती है, ठीक है ना, ब्रॉड होती है, विड्थ होती है ज़्यादा, एंड कैसी होती है, फ्लैट होती है. कैसी होती है, फ्लैट. सो अ डक हैज़ अ फ्लैट एंड ब्रॉड बीक. देन नंबर 4, अ पेंगुइन यूजेज इट्स वेब्ड फीट टू डैश. एक पेंगुइन जो है वो वेब्ड फीट का यूज़ करती है, किसके लिए, स्विमिंग करने के लिए, टू स्विम. ओके, नाउ नेक्स्ट वन, डैश एंड जकाना आर वेडिंग बर्ड्स. वेडिंग बर्ड्स कौन से होते हैं, जिनके वाइड स्प्रेड टोज होते हैं और जिनके लेग्स क्या होते हैं, काफ़ी लंबे होते हैं, लॉन्ग होते हैं, जिसकी वजह से उनकी बॉडी पानी में खड़े होने के बाद भी वेट नहीं होती है. सो डैश एंड जकाना आर वेडिंग बर्ड्स, क्रेन एंड जकाना आर वेडिंग बर्ड्स. नेक्स्ट विल कम टू मैच द फॉलोइंग. यहाँ पे हमें किसको मैच करना है, बर्ड्स को मैच करना है उनकी बीक के साथ में. ओके, सो सनबर्ड की बीक कैसी होती है, इट्स लॉन्ग एंड स्लेंडर, जो क्या करने में हेल्प करती है, सक करने में हेल्प करती है, ढूंढ कर और नेक्टर को फ्लावर से सक करती है. सो इट इज़ प्रोबिंग बीक, इट इज़ प्रोबिंग बीक. नेक्स्ट इज ईगल. ईगल क्या है, इट्स अ बर्ड ऑफ प्रे, तो उसकी काफ़ी स्ट्रॉन्ग शार्प होगी बीक, एंड इट विल क्या करेगी, वो टीयर करने के, टीयरिंग करने के काम आएगी प्रे को. ओके, सो पियर्सिंग एंड टीयरिंग बीक. नेक्स्ट इज पैरट. पैरट की कैसी होती है, इट्स कर्व्ड बीक, ताकि वो नट्स को इजीली क्रैक कर सके. नेक्स्ट इज डक. डक की कैसी होती है, इट्स शिफ्टिंग बीक. ओके, ताकि क्या किया जा सके, इंसेक्ट्स को, मतलब जो भी आपका फूड है उसको मड और वाटर से सेपरेट किया जा सके, लाइक अ सीव. नेक्स्ट इज स्वेलो. स्वेलो की बीक कैसी होती है, इट्स स्टिकी बीक, जिसमें इंसेक्ट स्टिक कर जाते हैं, एंड देन द स्वेलो कैन ईट इट. नेक्स्ट वुड पैकर. वुड पैकर की कैसी होती है, वुड पैकर वुड को क्या करता है, चीजल करता है, सो इट्स चीजलिंग बीक. एंड द लास्ट वन इज पिजन. पिजन क्या करता है, क्रश करके अपने क्या करता है, उसको ईट करता है, ठीक है ना, ग्रेन्स को क्रश करने के काम आती है. सो पिजन की कैसी आपकी, क्रशिंग बीक. सो द मैच द फॉलोइंग आर ओवर, एंड नाउ विल कम टू टिक द करेक्ट ऑप्शंस. टिक द करेक्ट ऑप्शंस में देखिए, सबसे फर्स्ट क्या है हमारे पास में, अ स्पैरो यूजेज इट शॉर्ट एंड हार्ड बीक फॉर. स्पैरो की जो शॉर्ट और हार्ड बीक है वो क्या करती है, सक करती है नेक्टर को, शिफ्ट करती है फूड को, फ्लाइज को कैच करती है, या क्रश करती है ग्रेन्स को. सो द करेक्ट आंसर इज, देखो सक नहीं करती है, सकिंग के लिए प्रोबिंग बीक होती है, शिफ्टिंग के लिए डक की शिफ्टिंग बीक होती है, कैचिंग फ्लाइज के लिए स्वेलो के पास स्टिकी बीक होती है, एंड लास्ट ऑप्शन इज द क्रशिंग ऑफ ग्रेन्स. तो स्पैरो हमारी क्या करती है, ग्रेन्स को क्रश कर और इजीली उसे खा सकती है. सो द करेक्ट आंसर इज क्रशिंग ऑफ ग्रेन्स. नाउ विल कम टू द नेक्स्ट वन, एंड द सेकेंड वन इज, a hoopay takes out insects and worms from the holes in ground with the help of its dash. Now जो हुपे है बर्ड, वो इंसेक्ट्स और वर्म्स को ग्राउंड से ढूंढ कर निकालती है. सो ढूंढ कर निकालना इज प्रोबिंग बीक, और उसकी बीक फिर कैसी होगी, इट हैज़ अ लॉन्ग एंड स्लेंडर बीक, इट हैज़ अ लॉन्ग एंड स्लेंडर बीक. नाउ कम टू द नेक्स्ट वन, द थर्ड वन, अ बर्ड दैट डज नॉट हैव स्ट्रॉन्ग एंड शार्प क्लॉज. एक ऐसी बर्ड जिसके शार्प एंड स्ट्रॉन्ग क्लॉज नहीं है,
ओके, नाउ पे अटेंशन, नहीं है पूछा है. सो वी हैव 3 ऑप्शंस, ईगल, वल्चर एंड हॉक. दे आर प्रे, बर्ड्स ऑफ प्रे. तो इनके तो शार्प होंगे, ठीक है, लेकिन किसके शार्प नहीं होंगे? डक के. डक के कैसे होते हैं? वेब्ड फीट होते हैं, एक मेम्ब्रेन होती है, स्किन से अटैच्ड होते हैं, सो दे आर नॉट शार्प. नेक्स्ट, नंबर 4, birds that have 2 toes pointing upwards and 2 downwards are known as dash. ऐसी birds जिनके 2 toes upward point करते हैं, 2 toes downwards point करते हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं? वो किस चीज़ में हेल्प करते हैं? बॉडी को सपोर्ट करने में, क्लाइम करने में, ट्रीज को क्लाइम करने में. फॉर एग्जाम्पल पैरट, woodpecker. So they are climbing birds. They are climbing birds. Next, the last one is it is a perching bird. पर्चिंग बर्ड कौन सी होती हैं? वो बर्ड्स जो क्या करती हैं, अपने जो क्लॉज हैं उनको कर्ल करके और किसको? वायर को, ब्रांच को होल्ड कर सकती हैं इजीली, और वहाँ पे क्या कर सकते हैं? दे कैन टेक रेस्ट देयर, दे कैन सिट फॉर लॉन्ग आवर्स. सो द करेक्ट आंसर इज स्पैरो. करेक्ट आंसर इज स्पैरो. जकाना के तो बहुत लॉन्ग होते हैं, हेन के नहीं होते, डक के नहीं होते, ठीक है ना. सो द ट्रू आंसर इज स्पैरो. So with this, the exercises of the chapter are complete. Tomorrow we will do some question answers. Okay. So until then, take care. Goodbye. And do like and subscribe the channel if you have learned something. Okay. And stay healthy at your homes. Goodbye, everyone.